निशा विरोध में बलांगीर पुलिस बड़ कार्यानुष्ठान बलांगीर सहर 40 लाख रु अधिक मूल्यर कप सिरप को जबत करिछि पुलिस। या सहित दुईटी दामी गाड़ी भी जबत करा जायछि। राज्य और राज्य बाहर 35 जन को गिरफ्त करा जायछि। सहर में निशा कारबार पई अपराध बढ़ी बढ़ी चलिथिबा बेले एबे 40 लाख रु अधिक टंकार कप सिरप पुलिस जबत करिछि। गत किछि दिन हब सहर में अपराध बढ़ी चलिथिबा बेले पुलिस तत्परता प्रकाश करी किछि अपराधी घर उपरे बुलडोजर चढ़ाईथिला। एबे निशा कारबार को नियंत्रण करने दिगरे लक्षाधिक टंकार कप सिरप जबत होइछि। निशा कारबार को रोकिबा दिगरे बलांगीर पुलिस प्रथम दफारे लक्षाधिक टंकार कप सिरप जबत करने सहित बड़ धरणर राकेट पर्दाफाश करिछि। अधिक आलोचना करने बलांगीर प्रतिनिधि ज्योत्सना राणी दास आम सहित जोड़ी। ज्योत्सना 40 लाख टंकार कप सिरप जबत होइछि सहित 35 जन गिरफ्त होइछन्ति। पूरा घटना कौन रही? देखो सृष्टिका बेस किछि दिन धरी देखा जाउतला जे बलांगीर जिल्ला रे एवं आखपाख अंचल रे कप सिरप विपुल मात्रा रे व्यवहार चलीथिला एवं जहाँ को नेकी अपराध मध्य बढ़ी बढ़ी चलथिला। तो यहाँ को नेकी विभिन्न समय पुलिस कप सिरप गुड़िक जबत करथिला किंतु ये जो जबत आज जो पुलिस तरफ कल बलांगीर पुलिस तरफ प्राय पाखापाखि 40 लाख रु अर्ध टंकार कप सिरप जबत होगा सहित आप देखो दीटा दामी दामी गाड़ी जबत होती 35 जन गिरफ होती जो मैंने कि ओडिशार विभिन्न जिलार सहित ओडिशा बाहर किसी जन अच्छा से भितर किसी महिला रही। तो निश्चित भाव में यह गोटे पुलिस विराट सफलता कारण बलांगीर जिले में आखपाख जिला गुड़िक प्राय छत्तीसगढ़ है कि कटक रु सीधा सड़क भाव विभिन्न प्रकार जो औषध व्यवसायी था मध्यम कप सिरप गुड़िक आईन भाव में आसिक विभिन्न निशा हिसाब से व्यवहार कराया युवपीढ़ी द्वारा निशा खोर मैंने से विभिन्न समय निशारे बुड़ी रोते। तो निश्चित भाव में एथि अपराध संख्या बढ़ी बढ़ी चली। तो जहाँ को लेकिन बलांगीर एसपी गोटे टीम गठन होता तार हिसाब से बलांगीर विभिन्न स्थान चढ़ऊ करके विपुल परिमाण कप सिरप जबत करने सहित प्राय 35 जन बलांगीर किसी संपृक्ति थिबा निशा कारबारी सहित कटक है कि छत्तीसगढ़ विभिन्न निशा कारबारी को गिरफ्त करा जायछि एवं यार चेयर को जगह लंबी अधिक से दिगरे तदंत करा जायछि। आशा कराई आगामी दिन में गिरफ्त संख्या बढ़ी पारे एवं ये जो विभिन्न अड्डारे कप सिरप कौट आो रूट को जाऊँगी से अड्डा गुड़िक जहाँ सूचना मिलती चढ़ऊ कर कहुई आगामी दिन में किभली भाव बलांगीर को अपराध मुक्त करने सहित निशा मुक्त कर दिगरे पुलिस बर्तमान अंटा भिड़ी। धन्यवाद ज्योत्सना आपणकर समस्त अपडेट पाई।